मैम आपको कपिल सर लेने आए। हॉट कपड़ों में मैं साइकिल पे जाऊंगी। गजब बेइज्जती है। नहीं मैम गाड़ी में लेने आए, इंग्लिश कार। कपिल अमेजिंग, आई मीन रियली नाइस कार। थैंक यू। अभी तो मैंने तुम्हें अपना क्रूज नहीं दिखाया और बिना पानी के चलता नहीं है। अरे रियली आपको पार्किंग की गाड़ी थी, आप कहाँ लेके घूम रहे हैं? मेरे पे भड़क रहे हैं। बकवास ना बंद। अभी देख लिया अगर पास में कौन खड़ा है। शुक्र कर मैडम को हिंदी में पता नहीं चला, अगर समझ आ जाता तो। मैं सब समझ गई कपिल।